अलहमदल्ला लज़ीन मुस्तफ़ा अल्लाह का बड़ा करम है अल्हम्दुलिल्लाह इससे पहले जो हमने दर्स लोड किया था वहाँ तक हमारे सौ दर्स पूरे हो गए मेरे मालिक का बड़ा एहसान है उसने मुझे ये तौफीक दी कि मैं ये काम कर सका अल्हम्दुलिल्लाह मकसद हमारा ये है कि किसी तरह ये पैगाम लोगों तक पहुंच जाए जैसे कि अल्लाह के रसूल सलाम अली रज़ी अल्ला से फ़रमाया ए मफूम है ओ कमा कल नबी यानी ये हर किसी के लिए होगा उस वक़्त तो अली ताला अल्ला मुखातिब थे कि तेरी वजह से अगर कोई शख्स अल्लाह के अजाब से अल्लाह के ग़ुस्से से बच जाए तो ये उन सारी चीज़ों से ज़्यादा कीमती है जो इस ज़मीन और आसमान के दरमियान है यही मेरा मतलब है यही मेरा मकसद है इसी के लिए कोशिश कर रहे हैं कि ये कार खैर लोगों तक पहुँच जाए हमारी ज़िंदगी या किसी की भी एक ज़िंदगी भी तब्दील हो जाए हम ईमान वाले हैं हमारी ज़िंदगी उसी की ज़िंदगी बन जाए जिसने हमें तख्लीक किया है इसी लिहाज से आज का ये दर्श हम सब के लिए है इसका इन ये एक सौ एक दर्स होगा मेरा मौला मुझे तोफ़ी दे कि मैं हक बात कहने की और उस पर अमल करने की तोफ़ी दूँ और मेरा रब मेरी बातों को इस काबिल बना दे कि अल्लाह ने जो कौल कहा यफ़ कहू कौली के लोग मेरी बात को समझ सकें इस वक्त अपने वतन में अंदाज़ा लगाइए जो माहौल है कशीदगी का माहौल है दुश्मनी का माहौल है एक कौम वो मुल्क जो सबके लिए हासिल किया गया था लोग इस वक्त नफरत का शिकार हैं खुदा का खौफ अगर है तो बहुत कम लोगों में है सबसे बड़ी ज़िम्मेदारी दीन के उल्मा पर आती है मगर उनमें भी देख लिए उनमें ये अपने पेट की ज़्यादा फिक्र है उम्मत को एक जगह इकट्ठा करने का जज्बा किसी में नहीं है तड़प किसी में नहीं है ये जो मैं बात अभी रहमतुल्लाह अलैह का एक शेर है उसमें उन्होंने सारी तशरी कर दी इस पूरे वाक़े की जो हमारे मुल्क में है अगर हमारे उलमा मौलवी चाहें तो वो लोग जो उनके सामने बैठते हैं उन्हें दीन का दर्श दे सकते हैं जब उन्हीं के दिल में सौज नहीं है तो खुतबा सुनने वाले तकरीर सुनने वाले नारे लगाने वाले उनके दिल में भी ये सौज पैदा नहीं हो सकता जब इन सियासी लीडरों के दिल में इन हमारे रहनुमाओं के दिल में सरबराहों के दिल में जब यही नहीं है कि वो इन लोगों को एक लड़ी में पाकिस्तानियत की लड़ी में मुसलमान कौम की लड़ी में फिर दें जब उन्हीं के दिल में ये नहीं है हर किसी के दिल में यही है कि मैं तीन साल की बजाय पाँच साल जज रह जाऊँ मैं तीन साल की बजाय पाँच साल सरबरा बन जाऊँ मेरी तनख्वाह ज़्यादा हो जाए मेरे मरामात ज़्यादा हो जाए मेरे खानदान वाले हमेशा वजीर रहे ये वो लफ्ज़ ये वो चीज़ें हैं जो हम हम अपने नफ्स की नफ्स को फॉलो कर रहे हैं नफ्स को हमने अपना सरबरा बनाया हुआ है खुदा का खौफ नहीं है उन लाखों करोड़ों लोगों की हमदर्दी दिल में नहीं है जो पता नहीं किस तरह ज़िंदगी गुजार रहे हैं गर्ज ये कि हर किसी को अपने आप की लगी हुई है क्या खूबसूरत शेर है गौर से देखिए कि जब हमारे ही दिल में लगन नहीं होगी मेरे दिल में ये तड़प ही नहीं होगी कि मैं अपने घर वालों के लिए उनकी तकलीफ को बर्दाश्त कर सकूं मेरे दिल में ये तड़प नहीं होगी कि मैं अपने खानदान वालों को दोस्त यारों को मोहल्ले वालों को अपने साथ रख सकूं अपना दोस्त बना सकूं एक रिश्ते में परो सकूं तो दूसरे में फिर किसी और में नहीं होगी ये सबक है गौर से सुन लीजिए मेरे लिए आपके लिए सबके लिए इकबाल एक सच्चे आश रसूल थे इन उनके जो ऐसे ऐसे कहे हुए शेर हैं हम दोहराते रहेंगे बात करते रहेंगे अमामा ने उन्हीं लोगों के लिए फ़रमाया है कि शम आए महफिल बन के जब तू शौज़ से खाली रहा तेरे परवाने भी लज्जत से बेगाना रहे इन सब सरबराहों के नाम है ये कि तुम में खुद ही वो सौज नहीं था वो दर्द नहीं था वो तकलीफ़ नहीं थी जो काम ही तुम वो करते जो पूरे मुल्क की फलाह के लिए हो तो जो तुम्हारे फॉलोवर थे उनमें भी ये दर्द नहीं आ सका उन्होंने भी ये नहीं सोचा शमाए महफिल बन के जब तू सौ से खाली रहा तेरे परवाने भी इस लज्जत से बेगाना रहे उल्फत में जब इनको पिरो सकता था तू तेरे हाथ में था ये कि इन्हें मोहब्बत की लड़ी में पिरो सकता था तू मुंतशिर फिर क्यों तेरी तस्बीह के दाने रहे ये जो तेरी तस्बी के दाने मंतशर हैं इस बात की दलील हैं कि तू खुद नहीं चाहता था कि कौम एक प्लेटफार्म पर आ जाए गरीब अवाम जो पिस रहे हैं इन्हें उनके हक़ मिल जाएँ जब तू ने ये नहीं चाहा तो तेरे फॉलोवर्द ने भी नहीं चाहा। एक रिश फिर सुन लीजिए क्या खूबसूरत क्या खूबसूरत शेर है कि शमा महफिल बन के जब तू सोज से खाली रहा तेरे परवान भी इस लज्जत से बेगाना रहे रिश्ता उल्फत में जब इनको पिरो सकता था तू मुंतशर फिर क्यों तेरी तस्बी के दाने रहे अल्लाह काश कोई ऐसा लीडर पैदा हो कोई ऐसा खुदा से डरने वाला अल्लाह की मदद के साथ आए कि जिसके दिल में खुद भी ये खौफ हो खुद भी ये लज्जत हो कि मेरे परवाने इस मुल्क की शमा के चारों तरफ इकट्ठे हो जाएं और ये दाने जो मुंतशिर हैं ये एक दूसरे में तकसीम हैं एक दूसरे को खाने को दौड़ रहे हैं फिर एक तस्वीर दाने के सरा एक साथ रहें मेरा रब हमें तोफ़ीक दे मगर ये तोफ़ी जब मिलेगी जब मैं और हम चाहेंगे आखर दावाना अनिलहमदिल्ला रबीआलम